इलेक्ट्रोसन का मजा। जी हाँ, इलेक्ट्रोसन सोलर वाटर हीटर, अब गर्म पानी सबके लिए। 13,900 से शुरू और 2 साल में पूरा पैसा वसूल। बारिश में इलेक्ट्रिक बैकअप भी मिल सकता है। गीजर की कोई जरूरत नहीं। लगाने के लिए संपर्क करें 9049797923। इलेक्ट्रोसन सोलर वाटर हीटर एडिसन एनर्जी की एक पेशकश। एडिसन एम्पावरिंग जनरेशंस।